हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे इस मेडिसिन के बारे में, इस आयुर्वेदिक औषधि के बारे में जिसका नाम है कूका टैबलेट। मुल्तानी कूका टैबलेट बहुत फेमस है अपने गुणों के कारण। आज हम बात करेंगे कूका टैबलेट के बेनिफिट के बारे में, यूजेस के बारे में, कॉम्पोजिशन, एक्सपायरी और प्राइस के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे कूका टैबलेट के बेनिफिट के बारे में। कूका टैबलेट खांसी, नाक के भीतर गिल्टियाँ आदि का बढ़ना, स्वर भेद, थूक निकलने में कठिनाई होना, गले में दर्द होना, गले के भीतर सूजन होना, गले के वातिका रोग या फिर सांस लेने में दिक्कत होना, बच्चों के दांत निकलते समय होना, चेस्ट में कंजक्शन होना, बलगम की शिकायत होना, गले में खराश होना, दमा जैसे रोगों में, इन सभी तरह के रोगों में आप लोग इस मेडिसिन का, इस आयुर्वेदिक औषधि का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है जिसका लगातार इस्तेमाल किया जाए तो हर तरह की बीमारी में आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ पहुंचाती है। ये बहुत ही बेहतरीन औषधि है जिसका इस्तेमाल किसी भी उम्र में आप लोग कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। इसमें सौभाग्य भस्म, स्फटिका भस्म, अपामारक केसर, तरंग, विभितकी, आमलकी लोह, स्वर्ण भस्म, मिल्क शुगर और भी आयुर्वेदिक कंपोनेंट डले हुए हैं जो कि बिल्कुल ही आयुर्वेदिक हैं। उनका आपको कोई भी नुकसान देखने को नहीं मिलेगा। कूका टैबलेट टॉन्सिल्स में, क्रोनिक थ्रोट ट्रबल में भी काम आती है। अब हम बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो 77 यानी कि 77 रुपये में आपको ये 50 टैबलेट्स मिल जाएंगी। कहीं से भी आप इसे ख़रीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 3 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। टैबलेट की बात करें तो वाइट कलर की नॉर्मल शेप की ये टैबलेट आती है। इजी टू ट्रेवल, इजी टू यूज़। अब हम बात करेंगे इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। कूका टैबलेट को गुनगुने पानी के साथ आपको घोलकर चम्मच से धीरे धीरे पीना है, या हम कूका टैबलेट को गर्म पानी में घोलकर उससे गरारे करके उसे पी भी सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे इसके साथ आपको किस किस चीज़ का परहेज करना है, क्या क्या सावधानियां बरतनी है उस चीज़ के बारे में। तो आपको अधिक गर्म या फिर ठंडे खाने पीने के पदार्थ या फिर लाल मिर्च, मसाले, चटनी, अचार, तंबाकू, सूखे मेवे जैसे मूंगफली, चिलगोजे, अखरोट, पिस्ता, इन सारी चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। ठंडी व गर्म वस्तु एक साथ आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है। अगर आप इस तरीके से इस मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं, इस आयुर्वेदिक औषधि का इस्तेमाल करते हैं, तो यकीन मानिए इस टैबलेट का आपको बहुत ही अधिक फ़ायदा देखने को मिलेगा और बहुत ही जल्दी आपको इस टैबलेट को लेने के बाद रिलीफ मिलेगा। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साइड में जो बेल आइकन है उस पर ज़रूर क्लिक करें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो का सबसे पहले फ़ायदा उठा सकें। धन्यवाद। जय हिंद।